हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। राधे राधे दोस्तों। तो चलिए आज मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही खास रेसिपी, जो कि अभी सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है तो सबको सर्दी खांसी जुकाम सभी को हो जाती है, बच्चे हो या बड़े हो सबको हो जाती है। तो आप इस रेमेडी को अगर बना करके स्टोर करके रख सकते हैं तो बस 1 चम्मच खा ले तो उनको सर्दी जुकाम से बहुत ही राहत मिलेगी और पुरानी से पुरानी खांसी भी इससे दूर हो जाती है। तो एक बार आप बना करके इसे स्टोर करके रख लें और पूरे महीने तक खाएंगे तो ये ख़राब भी नहीं होगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो हमने 200 ग्राम अदरक लिया है और 4 आंवले और 50 ग्राम तक कच्ची हल्दी। तो कच्ची हल्दी अच्छे से हम सभी को अच्छे से हमने धो लिया है और धोने के बाद पोंछ लेंगे और इसे गैस पे हमने स्टैंड रख दिया है और स्टैंड पे हम सभी को ऐसे रख देंगे। हमें सेकना है, इसे ज़्यादा पकाना नहीं है। बस इसे पकाने से इसमें का जो कड़वाहट होता है वो निकल जाती है। तो आपकी रेमेडी बहुत ही टेस्टी भी बनेगी और हेल्दी भी बनेगी। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और एक बार बना करके रख लेंगे तो आप बच्चों बड़े सबको किसी को भी सर्दी जुकाम खांसी नहीं होगी। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट करना ना भूलें कि आप इसे कब बना रहे हैं। तो इसे बना करके ज़रूर ही रख लें। तो देखिए हमने इसे अलटते पलटते हमें मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे हमें पका लेनी है। तो बस ऊपर की लेयर अच्छे से पक जाए। तो चलिए अच्छे से पक गई है तो सारे को आप निकाल लेते हैं। और जो भी थोड़ा सा अगर नहीं है तो उसे हल्का सा पका लेंगे। तो इससे सभी पक गए हैं तो इसे उतार लेते हैं। और इतनी टेस्टी भी लगती है ये रेमेडी कि बच्चों से छुपा करके रखना होता है कि वो ज़्यादा ना खा ले। तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और रेसिपी पसंद आए तो कमेंट ज़रूर करें और शेयर भी ज़रूर करें। और कमेंट में आप ज़रूर बताएं कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी, जिससे कि आपको थैंक्स हम बोल सके। तो लीजिए ऐसे हमने उतार लिया है और इसे हम ठंडा करेंगे। और जब ठंडा हो जाए तो बस इसके छिलकों को खुरच लेंगे, ऐसे छिलके खुरच करके और सारे छिलके हम हटा लेंगे। तो बहुत ही आसानी से सारे छिलके निकल जाते हैं। तो ऐसे सभी को हम साफ़ कर लेते हैं। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। पुरानी से पुरानी खांसी हो, सर्दी हो, जुकाम हो, सारे दूर हो जाते हैं। तो और एक बार इसे बना ले और पूरी सर्दियों आप खा सकते हैं, ये ख़राब भी नहीं होती है। तो देखिए हमने हल्दी को भी ऐसे ही खुरच लेंगे, सारे छिलके इसके हटा लेंगे। अगर प्रेग्नेंट लेडी होगी तो हल्दी को आप नहीं भी डाल सकते हैं, इसे कि हल्दी बहुत गर्म भी होती है तो थोड़ा भी मात्रा में डालें या नहीं भी डाल सकते हैं। तो चलिए हमने सभी को छिलके हटा लिए हैं और इसे पानी में डाल करके अच्छे से धो लेंगे कि जो भी जला हुआ हो वो अच्छे से साफ़ हो जाएगी। तो इसे सभी को हम अच्छे से धो करके और निकाल लेते हैं। और निकाल करके इसके छोटे छोटे पीसेस करेंगे कि पीसने में आसानी होगी। तो लीजिए अच्छे से हमने साफ़ कर लिया है। अब इसके छोटे छोटे से टुकड़े काट लेते हैं कि पीसने भी आसानी होगी। इसके उसमें टुकड़े चंक्स नहीं रहेंगे मिक्सी जार में, तो इसलिए हम छोटे छोटे से ऐसे टुकड़े कट लगा लेंगे। तो सभी को ऐसे ही हम काट लेते हैं। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। तो देखिए हमने सारे को काट लिया है। देखिए कितने साफ़ सुथरे और कितने अच्छे से हमने छोटे छोटे से पीसेज में कट किया है। और एक साफ़ सुथरी जार लेंगे
और उसमें सभी को डाल देंगे। तो एक साथ में इसे हमें सभी को डाल देनी है और बस इसमें थोड़ा सा ही हम पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं। अगर ज़्यादा डालेंगे तो ज़्यादा इसे पकाना पड़ेगा। तो बस पीसने लायक हम थोड़ी सी इसमें 2 से 3 चम्मच पानी डालेंगे। देखिए थोड़ा सा हमने पानी रखा है, बस थोड़ा सा ही हमने 2 से 3 चम्मच डाल दिया है और इसे पीस लेंगे एकदम पेस्ट जैसा। देखिए बारीक सा इसका पेस्ट हम तैयार करेंगे। देखिए कितना कम पानी हमने डाला है और उसी से हम 2 से 3 बार इसे अच्छे से पीस लिया है। और इसमें और डालेंगे काली मिर्च और तुलसी के बीज और तुलसी के पत्ते, जो कि सर्दी और खांसी में ये रामबाण एकदम इसे बहुत ही अच्छे से सर्दी और खांसी में बहुत ही राहत मिलती है। तो बस इसे हमें कूट लेना है, एकदम बारीक सा इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। तो लीजिए हमने कूट करके तैयार कर लिया है। तो कूट करके इसे तैयार करके रख लेते हैं। इसे बाद में हमें डालेंगे तो आपको बाद में बताएंगे। तो गैस पे रख दी है हमने फ्राई पैन और उसमें डाल देंगे 1 बड़े चम्मच से घी और घी को अच्छे से मेल्ट कर लेते हैं। देखिए अच्छे से मेल्ट हो जाए तो जो हमने हल्दी और अदरक को पीस लिया था उस सारे पेस्ट इसमें डाल देंगे। तो ऐसे सभी पेस्ट को हम डाल देते हैं। देखिए और गैस का फ्लेम आप लो पे ही रखेंगे, फ्लेम को ज़्यादा हाई नहीं करेंगे ना मीडियम करेंगे, बस लो फ्लेम पे इसे हमें भूनना है। देखिए घी और इस मिश्रण को अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करके हमें लो फ्लेम पे ही हमें इसे धीरे धीरे पकानी है। तो अच्छे से ये जब अच्छे से पकने लगती है तो एकदम से सॉफ्ट हो जाती है। देखिए ऐसे हमें भूनने में टाइम लगेगी, कम से कम आपको टाइम लग जाएगी 10 मिनट तक इसे टाइम लग जाएगी। एकदम लो फ्लेम पे आप इसे पकाएंगे और जब ये पक जाती है तो ये इकट्ठा होने लगती है। देखिए थोड़ा भी इसमें चिपकेगा नहीं और एकदम से अलग अलग हो जाएंगे। देखिए कैसे इसी तरह हमें पका लेनी है। तो इसे चलाते रहेंगे, एकदम से इसे छोड़ना नहीं है, एकदम से इसे चलाते हुए इसे हमें भून लेना है। तो लीजिए भून गई है। तो हमने लिया है जितनी मात्रा में आपका अदरक हो और हल्दी और आंवला हो, जितनी हो उतना ही हम गुड़ भी लेंगे, उससे ज़्यादा ही आप डाल सकते हैं गुड़ को। तुमने आधा केजी गुड़ लिया है और जो हमने काली मिर्च और तुलसी के पाउडर तैयार किए थे उसको भी हमने डाल दिया है। और डालने के बाद इसे हमें लो फ्लेम पे ही, फ्लेम को हमें तेज़ नहीं करना है और इसे लो फ्लेम पे ही हमें इस गुड़ को मेल्ट करना है कि अच्छे से ये घुलने लगेगी। अगर आप फ्लेम को अगर तेज़ कर देते हैं तो ये जल्दी से अच्छे से घुलेगी नहीं और जलेगा भी। तो बस लो फ्लेम पे ही हमें इसे चलाते रहना है तो अच्छे से ये मेल्ट हो जाएगी और गुड़ अच्छे से घुल जाएगी। तो देखिए कैसे गुड़ अच्छे से घुल गई है। थोड़ा सा इसमें जो बड़े बड़े टुकड़े थे वो दिखाई दे रहे हैं, तो वो बाद में घुल जाएगी। तो इसे अब चलाते रहेंगे, अच्छे से पकाएंगे कि थोड़ा भी कच्चा न रहे। और इसकी खुशबू बहुत ही टेस्टी लगती है और ये जब बन के तैयार होती है तो एकदम च्यवनप्राश जैसे लगते हैं। इतना टेस्टी
कि बच्चे बड़ों सबको बहुत ही पसंद है। इसे आप छुपा करके ही रखेंगे, नहीं तो बच्चे ज़्यादा ही खा लेंगे, इतना टेस्टी भी बनती है। तो देखिए इसे तैयार हो गए हैं। इसे गाढ़ी हो जाए तो आप इसे नीचे उतार लेंगे। तो लीजिए गाढ़ी हो गई है और इसे आप सुबह 1 चम्मच अगर खा लेते हैं तो दिन भर आपको सर्दी जुकाम से एकदम राहत मिलती है, बहुत ही आराम मिलती है इससे। तो आप एक बार इसे बना करके रख लें और इसे महीनों तक आप इसे खा सकते हैं और इतना हेल्दी भी है। तो देखिए एकदम लग रहे हैं च्यवनप्राश की तरह और खाने में भी एकदम उसी के जैसा स्वाद भी होता है। और इसे एक हम जार में रख लेंगे, वो कांच की जार में रखेंगे और इसके ढक्कन हम बंद करके रख लेंगे कि थोड़ा भी इसमें हवा न लगे। और इस बस 1 चम्मच आप निकालें और रोज़ इसे खाएं। मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, थैंक यू।